6 पेशेंट रहे होंगे। Dr. Praveen Soni, now at the center of the cough syrup tragedy in Madhya Pradesh. एमपी में कफ सिरप पीने की वजह से जो 15 बच्चों की जानें गई हैं, क्या वाकई उसमें डॉक्टर की गलती थी? आइए समझते हैं। हाय, आई एम डॉक्टर राहुल चावला, फाउंडर ऑफ healthpill.com। सो रिसेंटली जो एक अनफॉर्चुनेट इंसिडेंट हुआ है जिसमें कि कफ सिरप पीने की वजह से बच्चों की जान चली गई, क्योंकि उस कफ सिरप में डाईइथाइलिन ग्लाइकोल नाम का एक इंडस्ट्रियल सॉल्वेंट मौजूद था जो कि सिर्फ कॉस्ट कम करने के लिए डाला गया था, ये जानते हुए भी कि ये नेफ्रोटॉक्सिक होता है, यानी कि किडनी फेल करा देता है, न्यूरोटॉक्सिक होता है और इससे मल्टी ऑर्गन फेलियर हो सकता है और जान भी जा सकती है। और ऐसा पहली बार नहीं हो रहा है, ऐसा पहले भी हो चुका है। हिंदुस्तान में ही कश्मीर में हो चुका है, इंडिया से बाहर गैम्बिया में और उज़्बेकिस्तान में भी ऐसा हो चुका है, और ये कफ सिरप इंडियन कंपनीज के द्वारा ही सप्लाई किया गया था। ये सब जानते हुए भी एक फार्मा कंपनी उस कफ सिरप में डाईइथाइलिन ग्लाइकोल ऐड कर देती है और बच्चों की जान चली जाती है। लेकिन इस सब के बीच अरेस्ट उस डॉक्टर को कर लिया जाता है जिसने कि ये सारी दवाइयाँ प्रिस्क्राइब की थी बच्चों को। अब देखा जाए तो कफ सिरप यूजुअली बच्चों में अवॉइड किया जाता है, क्योंकि कफ सिरप में जो एजेंट्स होते हैं जैसे कि एंटीहिस्टामिनिक्स, क्लोरफेनिरामिन, ये सब CNS डिप्रेसेंट होते हैं। इन सब की वजह से एक्स्ट्रा सेडेटिव इफेक्ट आता है और बच्चा लंबी देर तक सो सकता है या फिर बच्चे के दिमाग की गतिविधियाँ धीमी हो सकती हैं। और अगर हम कोई फिक्स्ड डोज कॉम्बिनेशन यूज़ कर रहे हैं तो उन सभी का कंबाइंड CNS डिप्रेशन इफेक्ट हो सकता है। और अगर मान लीजिए थोड़ी सी भी ज़्यादा मात्रा उस कफ सिरप की ले ली जाए तो वो टॉक्सिसिटी भी करा सकती है। लेकिन इस केस में टॉक्सिसिटी डोज डिपेंडेंट नहीं थी, वो एक्चुअल में हुई कंटामिनेंट की वजह से। अब देखिए, अगर कोई भी दवा मार्केट में अवेलेबल है, इसका मतलब ये है कि ड्रग रेगुलेटर और ड्रग कंट्रोलर ने ऑलरेडी स्ट्रिंजेंट चेक्स कर लिए हैं, यानी कि अगर वो दवाई मार्केट में अवेलेबल है तो डॉक्टर को पूरा हक है वो दवाई एडवाइस करने का। अगर उसमें कोई भी प्रॉब्लम निकलती है तो डॉक्टर की गलती नहीं है, जिसने उसको पास किया है उसकी गलती है। एक और चीज़ जिसकी वजह से डॉक्टर को अरेस्ट किया गया, कि ऐसा बताया जा रहा है कि डॉक्टर को ऑलरेडी पता था कि इस दवाई से बच्चों की जान जा रही है, और ये जानते हुए डॉक्टर ने दवाएं लिखना बंद नहीं किया। कोई भी सीनियर पीडियाट्रिशियन या कोई भी डॉक्टर ऐसा कर सकता है क्या, ये जानते हुए कि उस दवाई के साइड इफ़ेक्ट से या फिर उस दवाई में मौजूद किसी टॉक्सिक कंपाउंड की वजह से बच्चों की जान जा रही है, और ये जानते हुए भी डॉक्टर दवाई लगातार लिखता रहे ताकि और बच्चों की मौत हो जाए? ये तो विश्वास करने वाली बात नहीं है। हालांकि इन्वेस्टिगेटिव अथॉरिटीज़ इस बात की जाँच कर रही हैं, बट ये मानना थोड़ा मुश्किल है। अब देखिए, डॉक्टर को अरेस्ट कर लेने से तो उस प्रॉब्लम का सोल्यूशन नहीं निकलेगा। किसी भी समस्या का सोल्यूशन तब निकलता है जब हम सही लोगों के पास सही सवाल लेकर जाएं।